किसान गांव से नारियल का पौधा लाता है और उसका बेली तोता नदी से मटका भरकर पानी का लाता है। दोनों फिर मिलकर जमीन में गड्ढा खोदते हैं। दोनों मिलकर नारियल का पौधा गाड़ते हैं और फिर तोता पानी देता है। कुछ ही दिनों में नारियल का पौधा बड़ा हो जाता है और उसमें खूब सारे नारियल उगते हैं। फिर वो दोनों मिलकर पटरी पर झूलते हुए नारियल पानी पीते हैं। फिर उस नारियल के पेड़ के पास एक बड़ा भालू आता है और नारियल का पौधा उखाड़ फेंकता है। फिर दोनों रोने लगते हैं। लाइक सब्सक्राइब नहीं किया